पुणी बलांगीर जिला पाटनागढ़ चढ़ाऊ कर विपुल परिमाण कफ सिरप जबत कर अबकारी विभाग गत 2 तारिख में 16,000 बोतल कफ सिरप जबत होता बेले गतकाली बेलपड़ा अंचल 2,000 बोतल जबत होती। बेलपड़ा और तरा गांव यह जबत कर 2 जन को अटक रखा। स्थानीय अंचल में कफ सिरप को निशा द्रव्य भाव बिक्री कर एक रैकेट कार्य करुवा स्थानीय लोके अभियोग करथिबा बेले एने स्वास्थ्य विभाग उदासीनता को नहीं प्रश्नवाची सृष्टि होइछि। ये घर प्राय आमर 2,000 बोतल कफ सिरप ये रिकवरी तो नखी फाटर जेहतु आम स्टाफ नहांती आमर जो चार्ज रे अच्छे से खबर आणुंट स्पाए रखिकी आम करूँ। पुणी बलांगीर जिला पाटनागढ़ चढ़ाऊ कर विपुल परिमाण कफ सिरप जबत कर अबकारी विभाग गत 2 तारिख में 16,000 बोतल कफ सिरप जबत होता बेले गतकाली बेलपड़ा अंचल 2,000 बोतल जबत होती। बेलपड़ा और तरा गांव यह जबत कर 2 जन को अटक रखा। स्थानीय अंचल में कफ सिरप को निशा द्रव्य भाव बिक्री कर एक रैकेट कार्य करुवा स्थानीय लोके अभियोग करथिबा बेले एने स्वास्थ्य विभाग उदासीनता को नहीं प्रश्नवाची सृष्टि होइछि। ये घर प्राय आमर 2,000 बोतल कफ सिरप ये रिकवरी तो नखी फाटर जेहतु आम स्टाफ नहांती आमर जो चार्ज रे अच्छे से खबर आणुंट स्पाए रखिकी आम करूँ।